उसका हंसता हुआ चेहरा याद रहे। दिल पे पत्थर रख के उसने अपना रांझा माँ भारती को सौंप दिया था और कहा था कि ये तेरी जमीन तेरे खून से ही तो सजती संवरती है रांझे, तेरे इश्क की मैं हकदार नहीं, तेरी हीर तो धरती है रांझे। वो बिरहन हमारे सिपाही की वो बेसी, वो प्रेमिका, वो पत्नी जो अपने प्रियतम को आंसुओं से चिट्ठियां लिख लिख के सरहद पे भेजती रही और इन चिट्ठियों का जवाब कभी नहीं आया। सुनो मेरे प्रियतम, मेरे साथी, तुम्हारे बिना जिंदगी मुझसे जी नहीं जाती। तुम तो वीर हो, योद्धा हो, लड़ाके हो, दुश्मनों की टोलियों से लड़ जाते हो, उड़ती हुई गोलियों से लड़ जाते हो। ये बता दो मैं तन्हाइयों से कैसे लड़ूं? घर के हर कोने में तुम नजर आते हो, मैं यादों की परछाइयों से कैसे लड़ूं? कल एल्बम देखा, हमारी सारी तस्वीरें पुरानी हो चुकी हैं, नई कब खिंचवाएंगे? इस बार तो होली पर भी तुम घर नहीं आए, हम एक दूसरे को रंग कब लगाएंगे? आपके दिवाली पर वो गुलाबी साड़ी पहनी थी जो तुम बनारस से लाए थे, सबने बहुत तारीफ की, लेकिन किसी की तारीफ मेरे दिल पर नहीं लगती जब तक तुम नहीं कह देते मैं अपने आप को सुंदर नहीं लगती। करवा चौथ भी ऐसे ही चला गया, सबकी छलनी में चांद जगमगाया, बस मेरा चांद घर नहीं आया। मेरा हाल क्या है जानते हो? बावली हो गई हूं। तुम बाड़मेर के रेगिस्तान में 50 डिग्री पर झुलस रहे हो, ये सोच के मैंने ठंडी हवाओं से दुश्मनी कर ली। कहीं कोई झोंका बदन से न छू जाए, कमरे की एक एक खिड़की बंद कर दी है, अब कहीं से हवा नहीं आती। सुन रहे हो ना मेरे प्रियतम, मेरे साथी? दुनिया में कौन चाहेगा किसी की दूसरी मोहब्बत बनना? मैं वो भी बड़े शौक से बन गई, जानती थी फौजी की जिंदगी में जो भी आएगा दूसरा प्यार ही कहलाएगा, पहला वादा तो वो देश की मिट्टी से निभाएगा। सुनो मेरे प्रियतम, मेरे साथी, अब और ना सताओ। जिस दस्तक के लिए मेरे कान तरस गए वो दस्तक बन के आ जाओ। जिस आहट के लिए मैं रोज तड़पती हूँ वो आहट बन के आ जाओ। पर ध्यान रहे मेरे ढोल सिपाही, भारत माँ से किया हुआ वादा तोड़ के मत आना, तुम्हें कसम है मेरी, चाहे मैं बिरहन ही क्यों ना मर जाऊं, मैदान छोड़ के मत आना। सुनो जाने